बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। मैं बना रही हूँ मूंग मसूर की दाल। ये लहसुन अदरक का पेस्ट मैं डाल दूँगी इसमें। ये थोड़ा सा खड़ा गरम मसाला खड़ा मैं डाल दूँगी इसमें। ये टमाटर ऐड कर दूँगी। ये बहुत मज़ेदार बनेगी दाल। अगर इस तरीके से आप लोग भी बनाओगे तो बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी, जायकेदार। ये नमक और मसाला मैं ऐड कर दूँगी। इस तरह से इसमें टमाटर ज़्यादा डालने से इसकी ग्रेवी अच्छी बन जाती है और फिर इसका टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। ये सब धनिया मैं डाल दूँगी इसमें। ये गरम मसाला मैं डाल दूँगी पिसा हुआ। इस चॉपर से मैं इसको इस तरह हल कर लूँगी ताकि टमाटर बिल्कुल हल हो जाएं। टमाटर हमारे बिल्कुल हल हो चुके हैं। अब मैं इसमें दाल ऐड कर दूँगी। ये मैंने आटा भी गूंद कर रख लिया। ये हमारी मज़ेदार सी दाल रेडी है। मैं इस पे सब धनिया डाल दूँगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। अल्लाह हाफिज़।